या देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी जे स्वतःला विश्वगुरु नॉन बायोलॉजिकल म्हणजे ईश्वराचे अवतार ईश्वराचे दूत मानतात जे रशिया आणि युक्रेन मधले युद्ध मिटवण्यासाठी प्रत्यक्ष युद्ध भूमीवर जातात युक्रेन मध्ये जातात ना युद्ध भूमीवर मोदी अंधभक्त सांगतात मोदी प्रत्यक्ष युद्ध भूमीवर आणि मोदी युद्ध भूमीवर आहेत म्हणून चार तास रशिया युक्रेनवर हल्ला करणार नाही असे ढोल वाजवतात मोदी पुतीन बरोबर चहा पितात घरात बसून मग झेलेन्स्कीला भेटतात युद्धबंदीवर चर्चा करतात इस्रायल आणि गाझापट्टीतल्या युद्धाविषयी ते चर्चा करतात असे ते फार मोठे एक निदळ्या छातीचे असे नेते आपल्या देशाला लाभलेले आहेत पण या महान नेत्याला आमच्या देशातला मणिपूर मधला हिंसाचार थांबवता येत नाही ते अपयश त्यांनी स्वीकारलं पाहिजे प्रधानमंत्री अद्याप मणिपूरला गेले नाहीत लक्षात घ्या एअर इंडिया वन घेऊन ते जगभरात फिरतायत पुरा जगात फिरत संपूर्ण पण मणिपूर पेटला या देशाचा एक भाग अशा तर पेटलेला आहे रॉकेट हल्ले होत आहेत द्रोणी हल्ले होत आहेत नेत्यांना मारलं जात आहे महिलांची इज्जत बियाबरू केली जाते रस्त्यावर विद्यार्थ्यांवर गोळीबार होतो आहे बॉम्ब हल्ले होत आहेत गृहमंत्री मुंबईत येत आहेत अमित शाह राजकीय बैठका घेतायत निवडणुकांची तयारी करतायत सर्व काही करतात आमच्यावर टीका करतायत मोदीही बोलतायत मणिपूरवर कधी बोलणार मणिपूरवरती कधी ऍक्शन घेणार हे सांगा का तुम्हाला मणिपूर आपल्या हातातून घालवायचं आहे आता पंडित नेहरू नाही आहेत नेहरूंवर ने दोष द्यायला आता तुम्ही साधारण अकरा वर्ष आपण सत्तेवर आहात आणि मणिपूर ज्या पद्धतीनं पेटलंय मोदीही बोलतायत मणिपूरवर कधी बोलणार मणिपूरवरती कधी ऍक्शन घेणार हे सांगा का तुम्हाला मणिपूर आपल्या हातातून घालवायचं आहे आता पंडित नेहरू नाही आहेत ना दोष द्यायला आता तुम्ही साधारण अकरा वर्ष आपण सत्तेवर आहात आणि मणिपूर ज्या पद्धतीनं पेटलंय मणिपूरची अवस्था ही ज्या काळात काश्मीर पेटलं होते त्याच्यापेक्षा आणि मोदी आणि अमित शाह या संदर्भात एक अक्षर बोलायला तयार नाही याचा अर्थ या देशाच्या जनतेनं काय घ्यायचं मोदींनी मणिपुरात जावं युक्रेनला जाण्यापेक्षा युक्रेनच्या युद्ध भूमीवर जाण्यापेक्षा आणि जगाला मणिपुर जाऊा का असे है ला देशा है जा जरा नहीं तो राजीना मणिपुर को लेकर सबसे पहले आपने ही सवाल उठाया था आपकी पार्टी ने कहा था कि प्रधानमंत्री और मुंबई तो क्यों नहीं जा रहे मणिपुर और अभी भी मणिपुर में इसी तरह के कल, मंत्री दो दिन से मुंबई में बैठे राजनीतिक यहाँ वहाँ घूम रहे मैं ये नहीं कहता कि मुंबई में नहीं आना चाहिए <coughs> लेकिन देश की जो हालत है मणिपुर में तो सबसे पहला काम गृह मंत्री का होता है मणिपुर में जाकर बैठे यहाँ लालबाग के राजा में गए और गए वहाँ गए राजनीतिक बैठकें लिए चुनाव की तैयारी का जायजा लिया सब कुछ किया लेकिन मणिपुर की जो इंटरनल सिक्योरिटी है पूरी तरह से खत्म उध्वस्त हो गई है रॉकेट के हमले हो रहे ड्रोन से हमले हो रहे बॉम्ब के हमले हो रहे हैं तो युद्ध स्थिति है ऐसे में देश का गृह मंत्रालय वो तो आपके कौन आए हो नेशनल एडवाइजर सिक्योरिटी जेम्स बॉन्ड वो तो कहा है वो तो यूक्रेन का युद्ध खत्म करने के लिए जाएंगे आप इसराइल में जाएंगे मोदी जी यूक्रेन और रशिया का युद्ध बंद के लिए बहुत मेहनत कर रहे हैं यूक्रेन में चले गए युद्ध भूमि पर क्या फोटो आए युद्ध भूमि पर मोदी चल रहे मणिपुर के सड़क पर चल के दिखाई मणिपुर के सड़क पर देखिए क्या हो रहा है खुलेआम गोलाबारी खुलेआम तोहफे चल, चल रही है बंदूकें चल रही है बच्चों के ऊपर गोलियां चल रही है राजनीतिक जो लीडर है उनके ऊपर हमले हो रहे हैं और देश के गृह मंत्री देश के प्रधानमंत्री तो जो विश्व गुरु है जो अपने आपको ईश्वर का अवतार मानते हैं, भगवान मानते हैं, भगवान चुप बैठा है लाशें देख रहा है चले गए युद्ध भूमि पर क्या फोटो आए युद्ध भूमि पर मोदी चल रहे हैं मणिपुर की सड़क पर चलती दिखाई मणिपुर के सड़क पर देखिए क्या हो रहा है खुलेआम गोलाबारी खुलेआम तोहफे चल रही है बंदूकें चल रही है बच्चों के ऊपर गोलियां चल रही है राजनीतिक जो लीडर है उनके ऊपर हमले हो रहे हैं और देश के गृह मंत्री देश के प्रधानमंत्री जो तो विश्वगुरु है जो अपने आपको ईश्वर का अवतार मानते हैं भगवान मानते हैं भगवान चुप बैठा है देख रहा है रहा है ये क्या है उसका जवाब है ये सरकार के पास और उसके लिए जिम्मेदार अगर कोई होगा इस बार तो नीतीश कुमार और बाबू नायडू ये दो नेता इसके लिए पूरी तरह से जिम्मेदार है जिसने ये घटिया लोगों के हाथ में देश सौंपा है सर, देखे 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 रस्ते हा रस्ता सुरक्षेचा नियम नसून हा बेवडेबाजीचा नियम आहे या रस्त्यावर अशा प्रकारचा अपघात एखादा सामान्य माणसाने केला असता बर का तर काय झालं असतं त्याचा विचार तुम्ही करा एवढ्याला पोलिसांनी त्याला त्याच्या कुटुंबाला त्याच्या मित्राला बकोटी पकडून रस्त्यावर धरून त्याची झंड काढली असते पण सलमान खान सुटतो एखादा बिल्डरचा मुलगा सुटतो हा संकेत बावनकडे सुटतो मी तो कोणाचा मुलगा आहे हे मानत नाही तो कोणाचे मुलगा कायदा सगळ्यांसाठी हवा आहे गृहमंत्री देवेंद्र फडणवीस यांनी महाराष्ट्राच्या कायदा सुव्यवस्थेच्या बाबतीत जे धंडवडे काढलेले आहेत त्याची नोंद काळ्या कुट्ट अक्षरात दिली जाईल इतका घटिया गृहमंत्री महाराष्ट्राला कधीच लाभला नाही नागपुरात त्यांच्या नाकासमोर एक इतका मोठा अपघात झालाय सतरा अठरा लोक इस्पितळात आहे आणि तुम्ही ज्याच्या मालकीचं वाहन आहे हा त्याच नाव एफ आय आर मध्ये घेत नाही जी व्यक्ती प्रत्यक्ष ड्रायव्हिंग शूटवरती होती आणि नंतर बदलण्यात आलं त्याला वाचवता तुम्ही कसल्या कायदा सुव्यवस्थेच्या गोष्टी करताय त्या गाडीमध्ये लाहोरी बारचं जे बिल मिळालेलं आहे मी बता रहा ज्या बार मधून हे लोक बाहेर पडले त्याच्यामध्ये जे खाण्याचं आणि पिण्याचं बिल आहे ते बिल लोकांसमोर आणलं पाहिजे त्याच्यामध्ये दारूचं बिल आहे त्याच्यामध्ये आम्हाला हिंदुत्व शिकवतात चिकन मटन आणि त्याच्याबरोबर बीफ कटलेट बीफ कटलेटचंही बिल त्याच्यामध्ये आहे गोमांस त्याच्यामध्ये जे खाण्याचं आणि पिण्याचं बिल आहे ते बिल लोकांसमोर आणलं पाहिजे त्याच्यामध्ये दारूचं बिल आहे त्याच्यामध्ये आम्हाला हिंदुत्व शिकवतात चिकन मटन आणि त्याच्याबरोबर बीफ कटलेट बीफ कटलेटचंही बिल त्याच्यामध्ये आहे गोमांस ये हमारा हिंदुत्व तो शिकवता है श्रावण है गणपति है अमुक है हिंदुत्व तो है तैयार बीफ कटलेट भी उसने खाया है ये लोगो ने हिंदुत्ववादी तो लोग है हमको सिखाते है सबको और सबको क्या बोलता है मॉब लिंचिंग करते हैं किसी के पास बीफ मिला किसी के पास ये मिला लेकिन वो बिल में बीफ कटलेट का भी ऑर्डर है उसका भी पैसा ताचे पैसे दिलले बिल पेड के पोलिस ने जप्त के बिल है आ? तुम्ही बीफ खायचं आणि लोकांचे बळी रस्त्यावर घ्यायचे काय चाललंय हे देवेंद्र फडणवीस महाराष्ट्र तुम्हाला माफ करणार नाही ज्या प्रकार प्रकारे तुम्ही गृह खातं चालवताय हा तुम्ही आमच्या अनिल देशमुखांना अटक करायला निघाले जात चार वर्षापूर्वीच्या जा एका प्रकरणात गृहमंत्री म्हणून त्यांनी काही निर्णय घेतले असतील तुम्ही त्यांच्या अटकेची तयारी करताय पण तुमच्या डोळ्यासमोर तुमच्या पक्षाच्या एका नेत्याच्या मुलानं दहा गाड्या चिरडून लोकांना मारण्याचा प्रयत्न केला दारू पिऊन त्याला तुम्ही अभय देत आहे कुठे फेडाले पाप तुम्ही हा भयंकर माणूस आहे

तो मोदी जी के बाद है कानून के ऊपर कोई नहीं तो कानून के ऊपर ये संकेत चंद्रशेखर बावन को क्यों बड़ा नेता है पिकर गाड़ी चला रहे थे चार लोग नशे में धूत थे कंट्रोल के बाहर उसने नशा की थी तो आपने इतने लोगों को मारने की कोशिश की जख्मी है जो अस्पताल में है उसके गाड़ी में एक खाने पीने का बिल मिला है पुलिस के पास है पुलिस पुलिस वो तो डिस्ट्रॉय कर को बोलिए जो कमिश्नर है ना नागपुर के रश्मि शुक्ला जो आर एस एस की लेडी वहां पिटाई है डी जी उनको बोलिए हिम्मत है आप सचमुच कानून के रखवाले हो तो वो बिल जनता के सामने लीजिए उसमें लिकर का बिल है। दारू खाने पीने का फिक्र बावन कोड़े क्यों है क्योंकि उसका बाप बीजेपी का बड़ा नेता है दारू पीकर गाड़ी चला रहे थे चार लोग नशे में धूत थे कंट्रोल के बाहर उसने नशा की थी तो आपने इतने लोगों को मारने की कोशिश की जख्मी है जो अस्पताल में है उसके गाड़ी में एक खाने पीने का बिल मिला है पुलिस के पास है पुलिस शायद वो तो डिस्ट्रॉय कर देंगी पुलिस को बोलिए जो कमिश्नर है ना नागपुर के या रश्मि शुक्ला जो आर एस एस की लेडी वहां बिठाई है डी जी उनको बोलिए हिम्मत है आप सचमुच कानून के रखवाले हो तो वो बिल जनता के सामने लीजिए उसमें लिकर का बिल है दारू खाने पीने का बिल है नॉनवेज उसमें बीफ कटलेट भी खाया है मैं ये नहीं बोल रहा हूँ क्या खाना चाहिए नहीं खाना चाहिए। बीफ कटलेट खाया है उसके वजह से आप सड़क पर लोगों का मॉब लिंचिंग करते हो ट्रेन में मॉब लिंचिंग करते हो मुसलमानों का और आपके दिल में बीफ कटलेट का चिकर, उसके बारे में भारतीय जनता पार्टी को हिसाब और जवाब देना पड़ेगा आप सब कुछ करते हो और दूसरों को ज्ञान देते देशमुख तो इतना घटिया गृह मंत्री इस राज्य को इतिहास में नहीं मिला आप हमारे अनिल देशमुख जी को अरेस्ट करने की तैयारी चल रहे क्यों गृह मंत्री होते हुए कुछ निर्णय लिया होगा कुछ कार्रवाई का आदेश दिया होगा तो केस सीबीआई के पास आपके सामने नागपुर में आपके नाग के सामने एक नशेड़ी ग्रुप ने युवा ने दस दस कारों को कुचल कर बीस लोगों को अस्पताल में भर्ती करवाया अब तक एफ आई में उसका नाम है जिस गाड़ी का नंबर प्लेट है वो तो गाड़ी चंद्रशेखर बावन जी की उसका बेटा अंदर था गाड़ी चला रहा था उसको बचाया गया नंबर प्लेट बदल उस बारे में आप कोई कार्रवाई नहीं करते कौन सा घटिया किस्म का आदमी को गृह मंत्री बनाया है मोदी और नरेंद्र शाह नरेंद्र अमित शाह कौन है ये थोड़ी भी शर्म नहीं किसको बचा रहे हो आप और आप कानून की बात करते हो संविधान की बात करते हो चलिए। इलेक्शन है जोड़ा जोड़ा बात ऐसी है, है। बात ऐसी है है बात ऐसी कि चुनाव आयोग ये बीजेपी की एक्सटेंडेड शाखा है हमने देखा उस बारे में आप कोई कार्रवाई नहीं करते कौन सा घटिया किस्म का आदमी को गृह मंत्री बनाया है मोदी और नरेंद्र शाह नरेंद्र अमित शाह कौन है ये थोड़ी भी शर्म नहीं किसको बचा रहे हो आप और आप कानून की बात करते हो संविधान की बात करते हो

उसके ऊपर कोई विश्वास नहीं रख सकते ये चमचे है बीजेपी के डरते हैं। वो कानून और संविधान से काम नहीं करते। उनके लीडरशिप में जो चुनाव हुए है दो के भी वो फेयर नहीं हुए हमें मालूम है तो राहुल गांधी जी ने तो बात कही है वो सोलह आने सच है तो चाइना को लेके सवाल आ रहा है लद्दाख में तो चार हजार किलोमीटर की जगह लद्दाख अरुणाचल प्रदेश सब जगह पे चाइना घुसा है सब जगह पे चाइना ही घुसा है ना तो मोदी जी ने जिस मोदी जी को मणिपुर का बारे में आप बात नहीं कर सकते तो चाइना के बारे में क्या हिम्मत दिखाएंगे ये डरे हुए लोग हैं ये सिर्फ पाकिस्तान के ऊपर आग दिखाएंगे कमजोर देश है चाइना के ऊपर आग दिखाइए अरुणाचल में 60 किलोमीटर अंदर घुस गये है चाइना 60 किलोमीटर अंदर चाइना घुस गई है अरुणाचल में और उससे भी ज्यादा जमीन हमारी खा गई है लडाख में लेकिन मोदी ना बोलेंगे ना राजनाथ सिंह बोलेंगे तो रक्षा मंत्री अमित शाह की तो बात ही छोड़ दीजिए शेयर बाजार की बात करेंगे तो महायुति तो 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 में तारी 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 को आपस में मतभेद है अजीत पवार की खबरें आ रही थी अजीत पवार ने कहा कि मुझे मुख्यमंत्री का पद मिलना चाहिए लेकिन ये करें अफवाह देखिये अजीत पवार सबसे वरिष्ठ नेता है शिंदे से भी वरिष्ठ हक तो उनका ही बनता है ना अनुभव के आधार पर और अगर बेईमानी की बात करें बेईमानी की तो शिंदे से ज्यादा बड़ी बेईमानी अजित पवार ने भी की है तो बेईमानी का जो आप तराजू देखें, तो दोनों समान है दोनों को हक है अजीत पवार को सबसे ज्यादा हक है मुख्यमंत्री बनने का